हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने इन्फिनिक्स नोट 40X एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल से कॉल करते समय आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल से कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है ना, तो सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन में फाइल का ऐप है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप लिखा हुआ है, इसे टैप करना है। अब इस पेज में आपको है ना नीचे आना है। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे ये पेज शो होता है ना, तो आपको नीचे आएंगे तो ये ऑप्शन आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है, ये वाला एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे स्टोरेज पे टैप करना है। अब यहाँ पे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के साथ डेटा जीरो हो जाता है। ठीक है, अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन में छोटा सा माइक होता है, माइक को हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, माइक में थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण फोन कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है। ध्यान रखिएगा, माइक को हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ये सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब यहाँ पे ऑनलाइन अपडेट का ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो इसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। इसमें आपको नीचे की साइड ये सिस्टम का ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पे ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करेंगे तो इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन का जो डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम पहले करने हैं, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए तरीके आपको यूज करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना।